प्रियंका, हमारी इंडियन ऑडियंस ये सोशल मीडिया आने के बाद इतनी विटी हो चुकी है, इसका मैं आपको लाइव प्रूफ देता हूँ। अब आपकी कुछ फोटोग्राफ्स हैं, आप देखो क्या मजेदार कमेंट्स आएंगे। मेरा नाम रवि चोपड़ा और मेरी मम्मी का नाम प्रियंका चोपड़ा है। कल मेरी पेरेंट्स टीचर मीटिंग है, मेरी मम्मी नानी के यहाँ गई हुई है। अगर आप मीटिंग में आ सकें तो मेरा भला होगा। किसी ने कमेंट किया, उसको वापस रिप्लाई किया, सच सच बता ये तू ही पूछ रहा है या तेरे अकाउंट से तेरा बाप पूछ रहा है?